वेलकम बैक डियर स्टूडेंट्स। टेस्ट हमारा जारी है। कुछ बच्चे जो है वो टेस्ट दे चुके हैं। अब बारी है जो हमारे जो है वो हाफिज साहब की। हाफिज साहब के भी जो है वो पहला टेस्ट है होम रॉ का। हाफिज साहब आप रेडी हैं? ठीक है, अगर आप रेडी हैं तो फिर मैं जो है वो इसके ऊपर क्लिक करता हूँ होम रॉ के ऊपर, और जो है वो बोर्ड आपके पास आ गया है। यहाँ पर हम जो है वो नॉर्मल की बजाय ना तो जो है वो नॉर्मल पर टेस्ट लेंगे, ना ही एक्स्ट्रा लॉन्ग पे लेंगे। हम आपसे जो है वो लॉन्ग पर लिखने की गुजारिश करेंगे। ये आपके सामने बोर्ड आ गया है, स्क्रीन नज़र आ रही है आपको? ठीक है, शाबाश, लिखना शुरू करें। गुड। नहीं, ये और है, ये तो बिल्कुल न्यू लड़का है, इसको जानता भी कोई नहीं। इसको मिला दो ठीक है। ये ना किंग्समैन का दूसरा हिस्सा भी आ चुका है, वो देखा है आपने? हाँ, लेकिन वो उर्दू में डब नहीं हुआ। वो कहाँ से लेते हैं? किधर से? यूट्यूब पे थी उर्दू में? मैंने जब देखी है मैंने भी देखी यूट्यूब पे, लेकिन मुझे उर्दू वर्जन नहीं उसका नजर आया। शाबाश शाबाश हाफिज साहब। हाफिज साहब चूँकि जो है वो पढ़ाने से रिलेटिव हैं, इमाम मस्जिद भी हैं, बच्चों को पढ़ाते भी हैं, तो टाइपिंग करना या कंप्यूटर के साथ जुड़ना ऐसे बच्चों के लिए जो है वो मुश्किल होता है, लेकिन ज़्यादा मुश्किल नहीं होता। आई होप कि आप जो है बड़ी जल्दी इसको कवर कर लेंगे। हालांकि सबसे ज़्यादा खुशी हाफिज साहब की तरफ। गुड, शाबाश, वेरी गुड। खैर जी, इस वक्त जो है वो स्पीड आई है आपकी 26 वर्ड पर मिनट। ये भी इतनी अच्छी स्पीड जो है वो तो नहीं है, लेकिन खैर ये ठीक है, क्योंकि फर्स्ट टेस्ट है आपका, इसके लिए ये स्पीड जो है वो ओके है। ठीक है, अगले जो है वो दफ़ा आप जो है वो सेकंड टेस्ट देंगे। अभी फ़िलहाल के लिए जो है वो हम इसे बंद कर देते हैं।